subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button. The Radha Swami Satsang Bias Ashram facility in Saharanpur city of Uttar Pradesh has become a shelter house for hundreds of stranded migrant workers who left for their homes during nationwide lockdown amid COVID-19 pandemic. These workers had left for their homes but got stranded in the city. Though the administration transported around 4,000 to the destinations, but still around 900 of them remained stuck in Saharanpur. Here, these workers are now looked after by Radha Swami Satsang Vyas, who along with local administration made proper bed arrangement for them under huge sheds, maintaining social distancing. Hygienic and healthy food which is made in the ashram's modern and clean community kitchen is also served to them 3 times a day. Along with this, giant projector screens have also been set up for the entertainment of the migrant workers. Instructors too have been hired to them for yoga and other exercises daily so that they maintain fit both mentally and physically amid lockdown. इस लॉकडाउन की फंसने की वजह से सर मेरे को इस प्रशासन के दौरान सर मुझे जहाँ पे राधा स्वामी भवन में लाया गया और मुझे जहाँ पे हर एक फैसिलिटी खाने से लेकर पीने से लेकर नहाने धोने से लेकर सर हमें हर एक फैसिलिटी जहाँ पे मिल रही है और सर जहाँ तक कि हमें बताया गया कि आपको घर जाने की सुविधा भी आपको मिलेगी पर जहाँ पर हमें घर जैसी फीलिंग आ रही है. In the capital New Delhi, some 400 migrant workers have taken shelter in the Radha Swami Satsang Bias Ashram in Bhatti Mines, where proper arrangements of the stay and food are done. The center also prepares food packets which are distributed by the administration to needy irrespective of their faith. यहाँ पर तकरीबन 400 माइग्रेंट्स हमारे सत्संगर राधा स्वामी सत्संगर भाटी माइंस में ठहरे हुए हैं जिनको ज़रूरत की सारी सुविधाएं मुहैया कराई जा रही हैं सत्संग की तरफ से. खाना पीना सब हर तरीके की सुविधा उनको यहाँ दी जा रही है. राधा स्वामी सत्संग साथ साथ तकरीबन 27 लाख पैक्ड फूड अब तक सप्लाई कर चुका है थ्रू एडमिनिस्ट्रेशन एंड थ्रू पुलिस डिपार्टमेंट. Based on the teachings of all religions, Radha Swami Satsang Bias is dedicated to the process of inner development and the guidance of a spiritual teacher. The spiritual organization has always been on the front foot at the time of calamity and it is devoted towards serving humanity. With nationwide lockdown announced by Prime Minister to contain the spread of the virus, the decision seems to be hitting hard to the underprivileged section who is finding difficult to have at least one meal a day. Doing the needful at these hard times are some people like Saeed Hamid who, rising above polarization, are coming together to help those in need during the pandemic. Based in Hyderabad, Saeed Hamid is a businessman turned social worker who decided to distribute food packets amid the lockdown with the purpose to feed the people of all communities irrespective of caste. हम लोग इधर संदर्शन के रहने वाले कलंदर नगर के बचपन से हम लोग इधर रह रहे हैं और हम लोग को जो हम दे रहे सो सर भी है हम लोग बचपन से पहचानते हैं ये लॉकडाउन रहने की वजह से और ये हम लोग जो भी है घरों में कामों के लिए मुश्किल हो रहा घर पे बहुत मुश्किल हो रहा तो इस खदर के लिए हमारे को मालूम करके हमारे घर पर आके हम लोग ये टोकन दिए सर और दिए से उनको जो भी ये मेंटेनेंस कर रहे जो भी हम लोग हेल्प कर रहे सबको हमारे तरफ से बहुत बहुत शुक्रिया.
Hamid started distributing food packets around 15 days ago and has distributed around 500 packets till date. He goes door to door to look out for the needy and hands them a token to which they can come and collect their food packets the next day. The essential kits includes rice, wheat, salt, turmeric powder, chili powder, onions, tamarind, and cooking oil. Hamid believes that the month of Ramzan is a month of prayers, introspection, and being dutiful. He, therefore, is distributing these kits to all people, regardless of their religion. He hopes that this deed of his will inspire other affluent people to come forward and help the needy in this crucial time. हमारी गुजारिश है कि हिंदू मुसलमान सब को बांटो और जितने भी बड़े पैसे वाले हैं आज टाइम है गरीब लोगों को मदद करने का आप अपने तरफ से जितना हो सके दिल खोल के मदद करिए फिर मौका मिले या ना मिले At present, when the whole country is under coronavirus lockdown, in such situation, a number of people cutting across the religious lines are coming forward and extending the helping hand to those in need. तो सर मेरे को 29th को जो खबर मिली कि देर नो मोर सो मेरे को लगा कि मेरा अभी आई मीन मेरे को एक उनका भी पेंट करना चाहिए तो मैं घर के जो मालिक है मिस्टर डेविड यानी मैंने उससे पहले भी पेंट किया हुआ था इधर नवाजुद्दीन सिद्दीकी तो मैं इनके पास आया और मैंने उनसे पूछा कि सर मैं आई वॉन्ट टू रीपेंट दिस हाउस तो उन्होंने बोला कि ठीक है भाई रीपेंट करो आपको तो मैंने आई थॉट कि लेट्स यू नो पेंट सो मैंने आके फिर इधर ग्राउंड लगाया एंड देन आई स्टार्टेड दिस वर्क कितना टाइम लग गया आपको ये सर आज तीसरा दिन है हमारा पेंट करते हुए पहला दिन तो हमने ग्राउंड लगाया था दूसरे दिन थोड़ा सा डिटेल किया तीसरे दिन वी आर स्टिल डूइंग द डिटेल्स मेरी उम्र 57 साल हो गई है सर 57 साल से लेकर हम जो है इस नाले को ऐसे ही देख रहे हैं यहाँ पोल की डिमांड करते हैं कोई भी मुलाजिम आते हैं कोई भी लीडर लोग आते हैं तो मान जाते हैं फिर चले जाते हैं आज तक हमारी डिमांड को किसने भी पूरा नहीं किया हुआ है मेरे 57 साल के एज में चलते चलते यहाँ से 15 से 20 लोगों की मृत्यु जो है हो चुकी है आज तक हम गवर्नमेंट से डिमांड करते हैं सर जल्दी से जल्दी जो है इस पुल को तामीर किया जाए ताकि ये पुल जल्दी से जल्दी बना दिया जाए Thank you.
आपको पता है महामारी है, इस महामारी में हम खुद भी जो वहाँ पे महाराष्ट्र के मिनिस्टर थे उन सब से बात की है, लेकिन थोड़ी सी उन्होंने गलती की, वहाँ उन्होंने कोविड स्क्रीनिंग वगैरह नहीं की, जो हमारे को ज़्यादा प्रॉब्लम है। एक लोग वहाँ पे काफ़ी देर से ठहरे हुए थे, और जो महाराष्ट्र है वो एक महामारी का बहुत बड़ा हॉटस्पॉट बना हुआ है, सबसे ज़्यादा ये आज की डेट में ज़्यादा पेशेंट तो वहाँ पे हैं, तो इसलिए थोड़ा सा प्रॉब्लम आया, लेकिन दो तीन दिन में पूरा नॉर्मल हो जाएगा। और काफ़ी लोग नेगेटिव भी आ रहे हैं, उनको होम क्वारंटाइन करने के बारे में सोच रहे हैं, जो पॉजिटिव है उनको आइसोलेशन वार्ड में सबको रखा जाए। कि हमारे पास जो फर्स्ट पेशेंट था बहुत पहले मार्च में, वो आए थे नवाशहर में, ये लोग तो उस दिन से वहाँ से पहले से बैठे हुए हैं, ठीक है। और महाराष्ट्र में बम्बे में पुणे में क्या हाल है, वहाँ पे पंजाब ने पचाया है, वो तो कहने की बात है, लेकिन मेरी उनके जो रमेश टोपो जो उनके हेल्थ मिनिस्टर उनसे बात हुई, और उन्होंने बताया, मैं कहा हमने तो सिंपल तापमान चेक किया, मैं कहा ये कोई टेस्ट नहीं है, टेस्ट तो प्रॉपर आप इनका सैंपलिंग करते, जो पॉजिटिव थे या नेगेटिव थे या इन्फेक्टेड लोग थे उनको साइड पे सर्वीड करके उसके बाद करना था, नहीं किया, लेकिन हमारे को बता ही देते तो शायद हम चार टीमें जहाँ से पहले भेज देते तो सर्वीड कर लेते वहाँ जाके कि ये इन्फेक्टेड है, ये डिसइन्फेक्टेड है, तो उनको दो गाड़ियों में लेके आ सकते थे।